दोस्तों, मध्य प्रदेश के भोपाल में छिंदवाड़ा में बच्चों को दी गई जहरीली कफ सिरप कोल्ड रिफ ने मंगलवार को 2 और बच्चों की जान ले ली है। पिछले 43 दिनों में मरने वालों की संख्या 19 बताई जा रही है। डॉक्टर ने बताया कि डाइइथिलीन ग्लाइकोल नमक जहर बच्चों के बहुत ही ज़्यादा दिमाग पर नुकसान पहुंचा रहा है। ये जहर दिमाग से निकालना नामुमकिन है, जिसकी वजह से बच्चों की मौत हो रही है और उनकी किडनी पर भी असर पड़ रहा है।